लेट्स मेक दिस कराची स्टाइल बीफ बिरयानी। और ये मैंने फ़र्स्ट डे ऑफ ईद बनाया था और सबको इतनी ज़्यादा पसंद आई थी और आप लोगों ने भी रेसिपी की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट की थी, तो उसी के लिए मैं रेसिपी शेयर कर रही हूँ। और मेरी बिरयानी लिटरली आलू के बगैर इनकम्प्लीट है। सबसे पहले प्याज टमाटर को बारीक बारीक चॉप कर लिया एंड देन पतीली में ऑयल डाल के आलू फ्राई करके निकाल लिया उनको। और फिर सेम पतीली में मैंने प्याज टमाटर और जिंजर गार्लिक पेस्ट को मिक्स करते हुए पकाया फॉर एटलीस्ट 5 मिनट्स तक, जब तक ये गोल्डन फ्राई हो जाए। एंड उसके बाद मैंने उसी में बीफ डाल दिया और बीफ डालने के बाद उसको भी 2 से 4 मिनट आपने पकाना है। एंड देन एडेड द स्पाइसेस। मैंने यहाँ पे बहुत थोड़ा सा नेशनल का बिरयानी मसाला ऐड किया है और उसके बाद घर के नमक, लाल मिर्च, हल्दी, गरम मसाला और धनिया पाउडर आपने मिक्स करना है और सारी चीज़ों को आपने पका लेना है। उसके बाद मैंने चावल उबाल लिए, जो कि हम लोग सेला राइस यूज़ करते हैं। मैंने बीफ को 2 आवर्स के लिए कुक किया था। उसके बाद लेयर्स के लिए मैंने थोड़ा सा बीफ का सालन निकाल लिया, फिर चावल ऐड किया, ऊपर से सालन एंड देन वापस चावल, और फिर मैंने ऐड कर दिया फूड कलर और इसमें थोड़ा सा नींबू डाल देंगे तो कलर बहुत अच्छा आता है। एंड आवर बिरयानी वॉज रेडी आफ्टर दम एंड इट टेस्टेड सो गुड।